الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا اما بعد انسان کے داخل اور اس کے قلب کو جو بیماریاں ظاہر ہو جاتی ہیں اور اس کے نتیجے میں اس کی دنیا اور آخرت برباد ہوتی ہے ان بیماریوں کا بیان چل رہا ہے اور کسی مریض میں اس سلسلے میں رسے کا بیان ہوا اس کے بعد حضرت والا نے ایک دوسری بڑی سنگین بیماری کا ذکر فرمایا ہے اور وہ ہے حسد کی بیماری یہ بیماری بڑی خطرناک ہے بڑی سنگین ہے اور انسان کی دنیا اور آخرت دونوں کو تباہ کرنے والی تھی اور جس میں یہ سنگین اور خطرناک ہے افسوس یہ ہے کہ اتنی ہی زیادہ یہ پھیلی ہوئی اچھے بڑے سے بڑے عالم دیندار پڑھے لکھے تعلیم یافتہ ہر قسم کے آدمیوں کو یہ بیماری لاحق ہو جاتی ہے اور جیسا میں نے عرض کیا کہ دنیا بھی خراب کرتی ہے اور آخرت بھی خراب کرتی ہے آخرت تو اس لیے خراب کرتی ہے کہ اس سے بے شمار گناہوں کا ارتکاب ہوتا ہے اور دنیا اس لیے خراب کرتی ہے کہ جو شخص حسد کی بیماری میں مبتلا ہو اسے زندگی بھر کبھی چین نہیں آتا ہمیشہ وہ حسد کی آگ میں جلتا ہی رہتا ہے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس سے محفوظ ہے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ حسد کیا چیز ہے اور کس درجے میں وہ مضموم ہے اور کب وہ گناہ بن جاتا ہے اور اس سے بچنے اور اس بیماری سے محفوظ رہنے کا طریقہ کیا ہے اس کا علاج کیا ہے جہاں تک حسد کی حقیقت کا تعلق ہے وہ یہ ہے کہ جب کسی شخص کو دیکھیں کہ وہ اس کو کوئی نعمت حاصل ہوئی ہے یا کوئی اچھی چیز ملی ہے وہ مال دولت ہو وہ شہرت ہو حضر عزیزی اور مقبولیت ہو یا دنیا کی اور کوئی نعمت ہو اگر کسی کو حاصل ہو تو اس سے دل اپنا دل دکھے اور اس کے نتیجے میں دل میں یہ تمنا پیدا ہو کہ خدا کرے اس سے یہ نعمت چھن جائے یہ ہے حسد ایک شخص کو آپ نے دیکھا کہ اس کو بہت اچھی ملازمت مل گئی جس میں وہ بڑی شاندار تنخواہ کما رہا ہے اور لوگوں میں اس کی حضر عزیزی بڑھ رہی ہے لوگ اس سے تعظیم کے ساتھ پیش آ رہے ہیں آپ کے دل میں اگر یہ خیال پیدا ہو جائے کہ بھئی یہ بہت برا ہوا اس آدمی کو اتنی دولت نہیں ملنی چاہیے تھی اس کی اتنی مقبولیت نہیں ہونی چاہیے تھی اور خدا کرے اس سے یہ چھن جائے دل میں یہ تمنا پیدا ہو کہ یہ چھن جائے حسد میں
तमन्ना ये होती है कि दूसरी से दूसरे से नेमत छिन जाए, मुझे मिले या ना मिले इससे बहस नहीं होती, उससे छिन जाए, उसकी नौकरी हट जाए, उसका मुलाजमत खत्म हो जाए, उसके पैसे इतने उसके पास ना रहे, उसने आलिशान अगर मकान बनाया है तो वो मकान उसका ना रहे, ये तमन्ना दिल में पैदा होना ये हसद है। उसमें ये बहस नहीं होती कि मुझे मिले ना मिले, लेकिन उससे छिन जाए ये है हसद। एक ये चीज होती है कि किसी को के अंदर कोई अच्छाई देखी तो दिल में जो ख्वाहिश पैदा हो कि ये मुझे भी हासिल हो जाए, जो उसको मिली है वो मुझे भी मिल जाए, उसको रस कहते हैं। अरबी में इसको रिश्ता कहा जाता है, उर्दू में उसको रश कहते हैं। ये गुना नहीं है ये तमन्ना करना कि जैसा दूसरे को अल्लाह ने खुशहाली दी है वैसी मुझे भी मिल जाए, जैसा मकान उसका है वैसा मकान मेरा भी हो जाए, जैसा जैसी जैसे लोगों में वो मकबूल है मुझे भी वैसी हासिल हो जाए, ये रश है। और ये बता के खुद गुना नहीं होता। हाँ अलबत्ता अगर हिर्स दुनिया की हिर्स जो है ये किसी को पैदा हो जाए ज्यादा तो वो नुकसानदेह होती है, उसका बयान अलग से आएगा इंशाल्लाह, लेकिन बदा का खुद ये गुना नहीं। अगर दीन के मामले में है तब तो ये बहुत अच्छी बात है, ये सोचे कि जैसा दूसरा दीनदार है वैसा भी मैं वैसा बन जाऊं, जैसा वो नमाज का पाबंद है मैं बन जाऊं, जैसा वो तकबीर उला के साथ सबसे अफजल में नमाज पढ़ता है मैं भी पढ़ने लगूं, जैसा उसको अल्लाह ने तौफीक दी है कि वो सदका खैरात करता है मैं भी करने लगूं, ये तो बड़ी अच्छी बात है, इस पर सवाब भी है और ये तमन्ना करना महमूद है, काबिल तारीफ है। दुनिया के मामलात में रश करना के जैसा जैसी उसको मिली हुई है मुझे भी मिल जाए ये गुनाह नहीं, जायज है जब तक कि वो फिर से अंदर दाखिल ना हो, जो जिसका बयान इंशाल्लाह अलग से होगा, उसका अलग बयान आएगा इंशाल्लाह ताला। लेकिन ये रश है बताते खुद कोई ये गुनाह नहीं होता। हसद उसको कहते हैं कि दूसरे से नेमत छिन जाए, मुझे मिले या ना मिले, अल्लाह बताए ये बहुत बुरी बला है और इससे दुनिया और आखिरत की तबाही इसमें है। तो हजरत वाला ने यहां उसका बयान फरमाया है तो यह हसद कब नाजायज होता है और उसका इलाज क्या है, उस बीमारी का से बचने का तरीका क्या है। हजरत आप आराम से नहीं बैठे इधर खुशी लें, सलामत रखे, मैंने अचानक देखा कि तस्वीर फरमा है, अल्लाह तबारा उनको हम सबको मुस्तफी फरमाए। हजरत की मौजूदगी में कुछ जबान सिफाई करना अच्छा नहीं लगता, लेकिन हजरत के हुक्म से बयान जारी रखता हूँ। अगर मौका हुआ हजरत की तबीयत में इंशरा हुआ तो चंद कलिमात इंशाअल्लाह आखिर में हजरत से मुलाकात करेंगे। तो बात चल रही थी हसद की, तो ये बहुत खतरनाक चीज है, इसमें ये दुनिया के मामलात में तो होता ही है। अल्लाह बताए जो दीनदार लोग हैं बगैर दीनदार कहलाने वाले उनके अंदर भी हसद पैदा हो जाता है, ये शख्स क्यों इतना बड़ा आलिम बन गया, इसके लोग क्यों इतनी ज्यादा ताज़ीम करने लगे, इससे क्यों इतनी मोहब्बत करने लगे, ये ख्यालात पैदा हो जाते हैं अच्छे खासे दीनदार और इल्मी घरानों के अंदर भी। अल्लाह बचाए, मेरे वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह हज़रत हमारा मुफ्ती अहमद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि एक शख्स ने एक दिन ख्वाब में देखा शैतान को, इबलीस को, इस हालत में देखा कि जैसा बंजारा, बंजारे जो हुआ करते थे ना सामान कपड़ा वगैरह अपने कंधे पर लाद कर एक बस्ती से दूसरी बस्ती ले जाकर बेचा करते थे, तो एक बंजारे की शक्ल में देखा ख्वाब में शैतान को, तो उसने बहुत सारी चीज़ों की पोटलियाँ बनाई हुई है
गंदगी की पोटलियां, किसी में पखाना भरा हुआ है, किसी में पेशाब भरा हुआ है, किसी में पीप और खून वगैरह भरा हुआ है, सब गंदगी की पोटलियां हैं उठाए हुए। और किसी पोटली पर लिखा है कि ये हुब्बे जाह है, किसी पर लिखा है हुब्बे माल है, किसी पर लिखा है ये हसद है, तो उसमें देखने वाले पूछा भाई ये क्या लेके जा रहे हो, बाकी ये सब सामान तजारत है, बेचने ले जा रहा हूँ। तो उसने कहा देखने वाले ने कि बुध खुदा के बंदे ये कौन खरीदेगा तुमसे ये गंदगी, जब आंखों से नजर आ रही है कि ये गंदी चीजें हैं, ये कौन खरीदेगा तुमसे। तो कहने लगा कि मैं अपने सामान की मंडियां खूब जानता हूँ, ये जो हुब्बे जा है और हसद है ये मैं ले जाकर उलमा में तकसीम करूंगा, वो बड़े मजे से खरीदेंगे इसको, क्योंकि उनके यहाँ एक दूसरे की अगर कोई एक आगे बढ़ गया दूसरे से तो उनके अंदर ये जज्बे पैदा हो जाते हैं कि ये मुझसे आगे बढ़ गया, ये लोग इसकी ज्यादा नकल मंजरत करने लगे, ज्यादा ताजीम करने लगे, तो वो बड़े आराम से इसको खरीद लेंगे। हुब्बे जाह है और हसद है, ये कुछ मेरी ये मेरी मंडी जो है ये उलमा की महफिल है, अरे अल्हम्दुलिल्लाह लगे। तो ये इतनी खतरनाक बात है कि आदमी सबसे अव्वल का नमाजी है, दिमाग का पाबंद है, रोजे रखता है, तस्बीह अज़कार में मुबतला है, लेकिन हसद की बीमारी मुबतला हो, अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए बड़ी खतरनाक है जो बड़े से बड़े आदमियों को लग जाती है बीमारी। तो पहली बात तो इसमें यह है कि हसन के हजरत ने यहाँ पर जो जुमला फरमाया था, पहले वो पढ़ दूँ फिर उसकी कभी तस्वीर असर हुआ। हजरत के अल्फाज अजीब व गरीब होते हैं, फरमाया कि हसन की एक तो कैफियत इंसानिया है जिसमें इंसान माजूर है, एक अमल है मुक्तदा पर उसमें इंसान माजूर है, एक मुखालमत है उस मुक्तदा की उसमें इंसान मजबूर है। यानी हसद के गलबे से किसी की मरम्मत का तकाजा हो उसकी मदद करो, उससे आराम से मिल जाए उससे मिलो, उसे मजबूर है। ये तीन जुमलों में हजरत ने बड़ी लंबी लंबी दास्तान बयान फरमा दी, और बड़े मुख्तसर लफ्जों में अल्फाज भी मिलते जुलते हैं कि नफसानी कैफियत जो है उसमें मजबूर है, उसके मुक्तदा पर अमल में मजबूर है और उसके खिलाफ करने में मजबूर है। क्या मतलब? मतलब यह है कि अगर किसी शख्स के दिल में गैर इख्तियारी तौर पर खुद ब खुद ये ख्याल पैदा हो गया कि फला शख्स को ये दौलत मिल गई है, उससे दिल में बे इख्तियार कुछ इंकबाज पैदा हुआ, बे इख्तियार दिल में ये आया कि क्यों मिल गई इसको ये दौलत, तो ये जो बेख्तियार दिल में ख्याल आया है इस पर अल्लाह ताला के यहाँ अल्लाह ताला के नजदीक मुआखजा नहीं होता, इस पर गिरफ्त नहीं, इस पर कोई अजाब नहीं। क्यों? इसलिए बेख्तियार ख्याल आ गया, इंसान के अपने कस्ब को अपने इख्तियार को अपने अमल को उसमें कोई दखल नहीं, बेख्तियार ये ख्याल आ गया कि भाई फिलहाल इसने बड़ा शानदार मकान बना लिया तो इतना अच्छा क्यों बना लिया इसने, दिल में बेख्तियार ख्याल आ गया, फरमाया इसके ऊपर गुना नहीं। लेकिन माता है खराब, माता खराब है। हजरत ने आगे बयान फरमाया है और इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब किसी शख्स के दिल में ऐसा ख्याल आए तो ख्याल पर अगर से गुना नहीं, लेकिन अगर ये ख्याल ज्यादा देर बाकी रहेगा और इसको इसका इंसान तदारुक नहीं करेगा तो यही सांप किसी वक्त दब जाएगा और किसी वक्त उसको तबाह कर देगा। लिहाजा जब ऐसा कोई ख्याल आए तो पहले तो दिल में इस बात का इस्तेहज़ार करना जरूरी है कि ये ख्याल मुझे बड़ा अच्छा नहीं है, ख्याल जो आया ये बड़ा ख्याल आया था, उसकी बुराई को दिल में महसूस करे और बुराई को महसूस करके अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार भी करे, अल्लाह ये ख्याल आ गया मुझे, ये हसद का ख्याल है, अल्लाह अगर से इसको कर गुनाह ना हो लेकिन ये मुझे आगे बढ़कर डस लेगा, खराब कर देगा, उसकी बुराई का इस्तेदार कर और उस ख्याल की बुनियाद पर कोई इकदाम करने से परहेज करे कि क्योंकि दिल में बुराई आ गई उसकी, लिहाजा कहीं उसकी मजम्मत कर दे, कहीं गीबत कर दे, कहीं उसके बारे में नारवा कलिमात कह दे, तो इससे परहेज करे मुकम्मल, और बल्कि
इससे आगे बढ़कर तीसरा इलाज ये है कि उसके उसको नफा पहुंचाने की कोशिश करे, उसके सरफाई की कोशिश करे, उसका अच्छी तरह कहकर जिक्र करे, उसकी तारीफ करे। उसके लिए अल्लाह से दुआ करे कि ज्यादा जैसा आपने इसको इस वक्त नेमत दी है उससे ज्यादा इसको अता करो, ये दुआ करे। तो इस इलाज के तीन हिस्से हुए। पहला हिस्सा ये कि इस ख्याल को जो दिल में आया है बुरा समझे कि ये मुझे बड़ा बुरा ख्याल आया, अल्लाह ताला ने एक नेमत दी है अल्लाह ने अपने बंदे को, तो उसको उसका मेरा दिल क्यों दुख रहा है, उससे मैं क्यों परेशान हो रहा हूं, ये दिल में उसकी बुराई का ख्याल लाए कि ये मैं ये जो काम कर रहा हूं ये जो ख्याल आया है बहुत बुरा है। इस बुराई का ख्याल लाने के लिए, उसको बुरा समझने के लिए दो बातें ध्यान में रखनी चाहिए। एक तो ये कि आम तौर से हसद जो होता है वो दुनियावी मामलात में होता है, दौलत उसकी बढ़ गई, शोहरत उसकी बढ़ गई, मकबूल उसकी बढ़ गई, लोग ताज़ीम करने लगे वगैरह वगैरह। तो आदमी को सबसे पहले दिल में इस बात का इंतजार करना चाहिए कि ये दुनिया की जितनी दौलतें और नेमतें हैं ये सब हेच दर हेच आखिरत के मुकाबले में इनकी कोई हैसियत नहीं। आदमी जब तक जिंदा है इसके पीछे पीछे पड़ा रहता है और इसी तबो गांव में लगा रहता है कि मेरी दुनिया बढ़ जाए, मेरा बैंक बैलेंस बढ़ जाए, मेरा मकान अच्छा हो जाए, मेरी कार अच्छी हो जाए, मेरे लोग तालीम करने लगे, लोगों में मेरी शोहरत हो जाए। दिन रात इसी फिक्र में मुबतला रहता है, एक जरा सी आंख बंद हो गई सब छोड़ के भाग जाता है। जरा सी आंख बंद हो जाए तो ये सारी दौलत यही पड़ी रह गई जिसके लिए लड़ रहा था, जिसके लिए दौड़-धूप कर रहा था, जिसके लिए लोगों से बुराइयां बोल ले रहा था, वो सारी दौलत यही पड़ी रह जाएगी और वहां जाकर कुछ काम नहीं आएगी। अल्लाह ताला के यहाँ जाकर कुछ काम नहीं आएगी। एक हदीस रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, बड़ा अजीब गरीब इरशाद है। फरमाया कि जब इंसान मरने के बाद कब्र की तरफ जाता है, यानी उसका जनाजा जाता है कब्र की तरफ, तो तीन चीजें उसके साथ जाती हैं। एक उसके कुछ मिलने जुलने वाले अजीज रिश्तेदार जो उसको कब्र तक पहुंचाने के लिए जाते हैं, और एक उसका माल है। माल का मतलब ये कि कुछ उसने वो चारपाई है जिसके ऊपर लेकर उसको जा रहे हैं, बाद लोग उसके ऊपर फूल हार भी डाल देते हैं, गलत सलत खराब सुनत, ये माल भी उसके साथ जा रहा है। और तीसरा उसका अमल जो उसने दुनिया में किया था। जब कब्र में उसको रखा जाता है तो पहली दो चीजें उसको रुखसत करके चली जाती, पहुंचाने वाले भी कब्र में रखकर चले गए और जो माल साथ आया था वो भी रुखसत हो गया। अब उसके साथ जाने वाली चीज सिर्फ एक होती है, वो है उसका अमल। दुनिया में जैसा अमल किया था वो उसके साथ रखा है और कयामत तक और आखिरत तक उसके साथ रहेगा। तो दुनिया की जितनी भी नेमतें हैं या दौलतें हैं ये सारी की सारी फना हो जाने वाली हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं। ये दुनिया में हमने अपने जहन में बड़े मंसूबे बना रखे हैं और इनको बड़ी चीजें समझते हैं, जमीनें जायदादें बिल्डिंगें इमारतें मिले कारखाने, जब आखिरत में पहुंचेंगे तो पता लगेगा कि इनकी बत्ती के बराबर भी हकीकत नहीं। मेरे वाले जो माजी ग्राम से लाल है एक वाक्य अपने बचपन का सुनाया करते थे और इस किस्म के वाकयात हमने से शायद हर शख्स को पेश आए होंगे। फरमाते हैं जब मैं बच्चा था छोटा तो अपने एक दायदार भाई के साथ एक साथ खेला करता था। तो खेलते क्या थे, वो एक छोटे सरकंडे होते थे झाड़ी पर से तोड़े जाते थे, वो सरकंडे दो बच्चे बैठ जाते और एक भाग है उसके ऊपर से उसको उसको नीचे फेंकते थे। जिसका सरकंडा पहले पहुंच गया वो जीत गया और जिसका बाद में पहुंचा वो हार गया। तो जो हार जाता था वो जो जीत जाता था वो दूसरे उसके सरकंडे सारे कब्जे में कर लेता था। तो कहते हैं कि मैं अपने शहजाद भाई के साथ ये खेल खेल रहा था और वो कुछ बड़े माहिर थे खेल के अंदर, तो उन्होंने सारे उस खेल में मुझे हरा के मेरे जितने सरकंडे थे सारे कब्जे में कर लिए, मेरे पास एक भी नहीं बचा।
जमाते मुझे याद है कि मैं इतना रोया, छोटा सा बच्चा था 4-5 साल का, इतना रोया कि जैसे मेरी दुनिया लुट गई, कायनात लुट गई इस छोटे सेकंडों के चले जाने से। आज जब उसको याद करता हूँ तो हंसता हूँ कि किस बात के ऊपर रो रहा था। सेकंड अगर चले भी गए थे तो कौन सी क्रियावत आ गई थी और क्या आफत मेरे ऊपर लाइफ हो गई थी कि इतना मैं रो रहा था उसके ऊपर, तो आज हंसता हूँ। फिर फरमाया कि जब हम आखिरत में पहुंचेंगे तो उस वक्त जब दुनिया में जब लड़ा करते हैं कि हमारा प्लॉट छीन लिया उसने, हमारी दौलत छीन ली, हमारा फला दौलत माल छीन कर ले गया, उसके ऊपर जो रोते हैं दुनिया में, तो वहां जाकर उस पर भी इसी तरह हंसी आएगी जैसे आज सरकंडों पर हंस रहे। तो ये दुनिया की दखालत यह है। और आप जब देखो इंसान जो है ना, जब से पैदा होता है, पैदा होने से पहले से लेकर उसकी कैफियत बढ़ती जाती है। आप देखो अजमान रोमी रफ्तार फरमाते हैं कि जब माँ के पेट में था बच्चा तो अपनी सारी कायनात इस माँ के पेट को समझता था, ये मेरी कायनात है। उससे अगर कहा जाता कि बेवकूफ ये तो छोटा सा एक पिंजरा है जिसमें तू रह रहा है और इस माँ के पेट से बाहर दुनिया फैली पड़ी है, और उसकी दुनिया को अगर तू देखे तो इस माँ के पेट के आगे उससे आगे कोई हैसियत नहीं, ये गंदा है, इसके अंदर गंदगी भरी हुई है। और वो देखो साफ सुथरी दुनिया है, साफ सुथरे बाप है, गुलजार है, समझे, तो वो बच्चा तसव्वुर करने से कातिर है। वो समझता है कि नहीं इससे ज्यादा और क्या नहमत होगी, इससे बड़ी और क्या दौलत होगी जो मुझे यहाँ पर मैसर है, ये खून जो मैं पी रहा हूँ और ये माँ का पेट जो मैसर है, इससे ज्यादा और क्या खुशादगी होगी और इससे बड़ी कायनात क्या होगी। वो समझता है कि यही दौलत, यही बड़ी सारी कायनात। बाहर आया माँ के पेट से तो देखा अच्छा ये तो इतना बड़ा कमरा है और ये माँ के पेट के आगे तो ये दसियों गुना ज्यादा बड़ा है। अब अगर कोई कहे कि भाई ये कमरा कुछ भी नहीं है, इस कमरे से बाहर जाकर देखो कितना बड़ा घर है और घर से बाहर जाकर देखो तो कितना बड़ा शहर है और शहर से आगे जाकर देखो मुल्क है, दुनिया है, उसके तसव्वुर में नहीं आ सकता कि इस दो कमरे से बड़ी कोई कायनात हो सकती है। लेकिन आगे बढ़ेगा तो मालूम हुआ कि नहीं, ये तो पूरा घर था। तो ये इंसान की कैफियत रस्ता रस्ता लकर कबूर न सबा का नाम सबा, इंसान एक दर्जे से दूसरे दर्जे में बढ़ता रहता है और हर दर्जे में पहुंच कर ये समझता है कि जो जो दुनिया की जो दौलत मुझे इस वक्त मिली हुई है वही है सब कुछ, उससे आगे देखने को तैयार नहीं होता। यहाँ तक कि बुढ़ापे में पहुंच गया, सब कुछ देख लिया तो अब समझता है कि बच्चे दुनिया की माल और दौलत और जायदाद और यही सब कुछ है। कोई कहे कभी मरने के बाद एक बड़ी दुनिया आने वाली है, मरने के बाद एक बड़ी जिंदगी आने वाली है, वो है असल नियमतें, तो उसको तसव्वुर करते हुए तसव्वुर में उसको नहीं आता, वो इसी में फंसा हुआ है। अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम इसलिए तशरीफ लाते हैं कि इंसान की तंग नजरी को खत्म करें। आज जो कोई दीन से अमल करता है उसको कहते हैं तंग नजर है, उसको तंग नजर कहा जाता है जो दीन पर अमल करे। हालांकि तंग नजर दुनिया के लिए काम करने वाले और आखिरत से तो उससे गाफिल लोगों से बड़ा तंग नजर इस कायनात में कोई और नहीं, क्योंकि उन्होंने अपनी नजर को दुनिया के अंदर मौजूद रखा हुआ है, उससे आगे आखिरत की तरफ सोचने के लिए तैयार नहीं होते। तो हसद की सारी दुनिया जो है वो दुनिया परस्ती पर है और इस तसव्वुर पर है कि जो कुछ है वो ये दुनिया है, जो कुछ है ये दुनिया की जिंदगी है, इसी में मर रहा है, इसी में जी रहे, बस इससे आगे कुछ नहीं। जब तक ये तसव्वुर दिलो दिमाग पर रहेगा उस वक्त तक हसद का खात्मा नहीं होगा। इस वास्ते पहला काम तो यह है कि दुनिया की हकीकत को इंसान कैसे नजर रखे, कि अगर दूसरे को मिल भी गया तो ज्यादा मिल गया, मुझसे ज्यादा मिल गया तो क्या है, ये चंद रोजा मामलात है, अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत है। नहनु कसम ना बैनहुम मईशतहुम फिल हयातिद दुनिया, अल्लाह तआला ने ही अपनी मसीहत से इंसानों के दरमियान ये दुनिया की तकसीम किया, किसी को कम दिया, किसी को ज्यादा दिया, किसी को दरमियाना दिया, ये सब अल्लाह की तकसीम है। और इसके ऊपर मैं एतराज करने वाला कौन हूँ, चंद दिनों की बात है, जब ये दुनिया गुजर जाएगी, आंखें बंद हो जाएंगी, तो उसके बाद जो आलम आएगा वो है जरा पीकर, उसके अंदर इंसान को कोशिश करनी चाहिए। अगर ये तसव्वुर दिल में हो तो हसद कभी पास भी नहीं सकेगा। अगर दुनिया की हकीकत हमारे दिलों में आ जाए, अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल करम से ये हकीकत हमारे दिलों में मुस्तहजर फरमा दे, तो फिर कुछ भी। और भाई
जहां तक हासिल करोगे, एक आदमी पर कर लिया कि इससे बहुत ज्यादा मिल गया तो उससे भी ज्यादा मिलने वाले होंगे, उससे भी ज्यादा होंगे, कहां तक करोगे। तो तीसरी बात ये कि अगर हसद कर भी लिया तो क्या तुम्हारे इख्तियार में है कि दूसरे से उन्हें को छिलवा दो। तुम्हारे इख्तियार में तो है कि उसके से उन्हें मत छिन जाए, लिहाजा खुद अपने हसद की आग में जलते रहोगे, जलते रहोगे, जलते रहोगे, यहां तक कि आग तुमको खा जाएगी। एक अरबी शायर का शेर है कि हसद की मिसाल, अरबी शायर ने शेर में कहा है कि हसद की मिसाल ऐसी है जैसे आग। आग का कायदा यह है कि जब तक उसको कोई चीज जलाने के लिए मिल जाती है तो उसको जलाती रहती है, जब उसको जलाने के लिए कोई और चीज नहीं मिलती वो खुद अपने आप से खाना शुरू कर देती है, यहां तक के खत्म हो जाती है। क्षमा को देखो, क्षमा जल रही है, मोमबत्ती उस पर आग जल रही है, तो जब तक वो मोम बाकी है वो मोम को खाती रहेगी, मोम को खाती रहेगी, मोम को खाती रहेगी, यहां तक से बिल्कुल जब मोम खत्म हो जाएगा तो खुद अपने आप को खाने शुरू कर दी, खत्म कर देगी अपने आप। तो उसने मिसाल ये दी कि हसद की मिसाल उस आग की सी है कि जब उसको खाने को कोई और चीज नहीं मिलती खुद अपने आप को खाती। तो हसद जो होता है वो जिससे हसद कर रहा है उसको तो खा नहीं सकता, कैसे खाएगा, वो सिर्फ अपने ही को खत्म करेगा, हसद की आग में जल जल कर फिर मर जाएगा। तो इन बातों को ध्यान करने से, और साथ में ये भी कि अगर आदमी ये सोचे कि मैं जो हसद कर रहा हूं दूसरे के ऊपर, जो दरअसल अल्लाह की तकदीर पर ऐतराज, अल्लाह ने उसको क्यों दे दिया जाएगा, इस पर ऐतराज, तो ये ऐतराज कितनी मुस्ताखी की बात है। इन बातों का तसव्वुर करके पहले दिल में बुराई जमाए, इस ख्याल की जो आ गया है बेख्तियारी सही लेकिन ख्याल आ गया है, तो इसको इसकी बुराई दिल में जमाए और इसके इस्तग़फ़ार करे, पहला इलाज सही है, पहला कदम यह है हसद के इलाज। जब कभी ऐसा ख्याल आए किसी शख्स के बारे में फौरन दिल में इस्तग़फ़ार करो, दुनिया की बेसबाती की तरफ निगाह ले जाओ और अल्लाह तबारक व तआला से माफी मांगो इस ख्याल के ऊपर, पहला इलाज, पहला कदम इलाज करें। दूसरा कदम यह है, और यह है बड़ा अहम, कि जब दिल में हसद पैदा हो जाता है, यह ख्याल आता है, तो लाजमन वो ख्याल इंसान को मजबूर करता है उस शख्स की बदखाही के किसी अमल की तरफ जिससे हसद हुआ है, क्योंकि चाहता है कि ये नीचे गिरे ये, तो इस वास्ते वो चाहेगा खुद ब खुद दिल में डाइया पैदा होगा, तकाजा पैदा होगा कि मैं इसकी कोई बदखाई करूँ, इसकी कहीं बुराई कर देगा, कोई तलबा कहीं ऐसा कह देगा कि जिससे लोगों में उसकी बुराई पैदा हो, गइबत करेगा, ताल्लुकात अल्लाह बताए ये बोहतान बांधने तक पहुंच जाता है, गलत गलत इल्जाम उसके ऊपर आयद कर देगा ताकि लोगों में उसके खिलाफ बदगुमानी पैदा हो, ताल्लुकात वो सामने आएगा तो उससे बद अखलाकी के साथ पेश आएगा, दिल आजारी करेगा, तो कलिमा ऐसा कह देगा जिससे उसका दिल सताया जाए, ऐसा कलिमा कह देगा। तो कोई ना कोई ऐसा अमल कराने की कोशिश करता है ये हसद कि जिससे दूसरे की बदखाही हो। बस यहां हजरत लोगों के सामने, लेकिन जबरदस्ती बुराई करने के बजाय उसकी अच्छाई करो, भाई बड़ा अच्छा आदमी है, उसके अंदर बड़ा अच्छा अच्छाई है, बतकल्लुफ उसकी अच्छाई बयान करो। और ये इलाज ऐसा है कि जब अल्लाह का हसद पैदा हो जाता है किसी के बारे में तो उसकी अच्छाई करते हुए दिल पर सांप लौट जाते हैं, मेरे बड़ा भारी मालूम होता है, दिल तो चाह रहा गाली दूं उसको, दिल तो चाह रहा है उसके आप में बदवा करूं, दिल तो चाह रहा है कि उसकी बुराई करूं लोगों के सामने, लेकिन इलाज की खातिर उसकी अच्छाई बयान कर रहा हूं, उसकी तारीफ कर रहा हूं, तो उससे दिल पर सांप लौट जाता है, साफ होता है बहुत। लेकिन यही कड़वा घूट है जो इस बीमारी का इलाज है, कि उसकी बतकल्लुम अच्छाई बयान करो, तारीफ करो, और उससे भी बड़ी बात चलो तारीफ तो लोगों के सामने कर दी,
लेकिन हजरत ने आगे फरमाया है कि उससे भी बड़ी बात यह है कि उसके हक में दुआ करो, या अल्लाह आपने उसको जो कुछ नेमत दी है इसमें और तरक्की अदा करो, इसको और ज्यादा तरक्की दे इस नेमत के अंदर, और दुनिया और आखिरत की नेमत उसको अदा करो। ये दुआ करने में, ऐसी दुआ करने में तो सबसे ज्यादा हासिल को तकलीफ होती है, क्योंकि दिल तो चाह रहा है दुआ करूंगी अल्लाह इसकी नेमत सुन जाए, दिल तो चाह रहा है कि इसकी इसका माल लुट जाए, दिल तो चाह रहा है कि इसकी मकबूलियत खत्म हो जाए, लेकिन अल्लाह से दुआ ये मांग रहा है कि अल्लाह और इजाफा करा करे। ये जब अमल करेगा तो एक तरफ उस ख्याल की बुराई दिल में बिठाई, उसके तकाजे के मुताबिक अमल नहीं किया, और उससे भी आगे बढ़कर उसकी खैरखाही की कोशिश की और उसको ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाने की कोशिश की, तो नतीजा क्या निकलेगा इन सवाब का, रफ्ता रफ्ता वो हसद की आग मिट जाएगी और हसद की बीमारी का इलाज हो जाएगा इन तीन इकदाम के नतीजे में जो हजरत ने बयान करवाए। तो पहली बात जो थी कि दिल में गैर इख्तियारी ख्याल आ गया, हजरत फरमाया उसमें गुनाह नहीं, माजूर है इंसान, हाँ अगर उसके तकाजे से कोई अमल कर गुजरा, कोई बुराई कर दी तो ये गुनाह है, और जब उसके बरखिलाफ उसकी खैरखाही का कोई इकदाम किया, उसके हक में दुआ की कि अल्लाह इसके दर्जात और बुलंद फरमा दे तो इससे और बल्कि अजर में इजाफा हो जाएगा, और इसका नतीजा ये होगा कि शैतान लाया तो था हसद का ख्याल इस गरज से ताकि ये बंदा गुनाह के अंदर मुबतला हो, इसकी दुनिया आखिरत खराब हो, लेकिन जब ये इलाज कर लिया गया तो शैतान का सारा दाव खत्म हो गया, उसके बदले में वो शर जो था उसके हक में खैर बन गया, खुदा शर्रेजत के खैर मां जना जाकर कि इससे शर पैदा शर पैदा हुआ था, लेकिन अल्लाह ने इस अमल के जरिए उस खैर को शर को खैर में तब्दील कर दिया, उसके हक में दुआ करना है, अपने किसी मुसलमान भाई के हक में दुआ करना ये बताकर खुद अजर सवाब का सवाल, जितनी मतलब दुआ करोगे उतना ही सवाब मिलेगा। तो इस वास्ते ये हजरत है तरीका इसका बयान फरमाया है, अगर इस पर अमल हो जाए अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल की तौफीक दे दे तो इंशाल्लाह इस बीमारी की जड़ कट जाए। और ये मैं अर्ज कर दूं कि ये बीमारी ऐसी है कि शायद ही कोई अल्लाह का बंदा इससे बचा हुआ, हरेक में आती जरूर है, किसी ना किसी वक्त किसी ना किसी मरहले पर ये सांप दस्ता जरूर है कभी ना कभी, और अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाए, इसमें बफाकात बड़े से बड़े लोग शिकार हो जाते हैं, लिहाजा इन तीन इकदाम को पल्ले बांध लें। फिर अर्ज करता हूँ तीन इकदाम कौन से, इस ख्याल की बुराई और उस पर इस्तिग़फ़ार, फिर उसके तकाजे पर अमल करने से मुकम्मल परहेज, और तीसरे उसके बरअक्स जिस शख्स से हसद पैदा हो रहा है उसके हक में खैरखाही के इकदाम, जिसको अगर फरमाते हैं कि अगर किसी की मजम्मत का तकाजा हो यानी बुराई का, दिल चाह रहा है उसकी बुराई करो तो उसकी मदा करो, मदा कैसे करो कि हर एक इंसान में कुछ ना कुछ तारीफ के पहलू होते हैं, कोई इंसान ऐसा नहीं जिसमें 100% बुराई ही बुराई हो, अच्छाई कोई ना हो, तो अच्छाई के पहलू तलाश करके उसकी अच्छाई की तारीफ करो। दूसरे दिल तो चाह रहा है कि इससे इसका मुंह ना देखूं कभी, हैरान करूं, सामने आ भी जाए तो मुंह मोड़ लो, लेकिन जबरदस्ती मिलो उससे, मुलाकात करो, उसकी ताजीम करो, उसको इब्तिदा सलाम करो, पहले सलाम करो उसको, और उसके साथ एहसान करो, उसको कोई हदिया दे दिया, उसके हक में दुआ कर दी, उसके लिए लोगों ने उसकी सिफारिश कर दी, एहसान का मामला करो। तो फरमाते हैं कि इलाज जिद इख्तियारी की जिद भी इख्तियारी है, बस जो उमूर हसद से नाती हैं उनकी जिद को अपने इख्तियार से अमल में लाओ, इस तरह के बजाय गीबत के मकसूद की तारीफ जबान से किया करो, गो नफ्स को नागवार हो मगर जबान पर तो इख्तियार है, और इससे न्याजमंदी के साथ मुलाकात और कलाम करो, उसके जरर पर जबान से रिज जाहिर किया करो, उसको अगर कोई तकलीफ पहुंच गई तो उसके ऊपर तकलीफ का इजहार करो, उसके सामने भी और दूसरों के सामने भी, अगर वो सामने आ जाए तो उसकी ताजीम किया करो, कभी कभी उसको हदिया दिया करो, एक मुद्दत तक ऐसा करने से हसद जायल हो जाएगा, और फरमाया कम से कम 20 मरतबा ये अमल किया जाए। अगर फरमाते हैं कि एक मरतबा करने से जड़ खत्म नहीं होती,
कम से कम 20 मरतबा ये अमल दोहराओ और उसके नतीजे में इंशाल्लाह ये बीमारी खत्म होगी। फरमाया अगर किसी के नुकसान की खबर सुनने से दिल खुश हो तो ये हसद का मादा है। किसी के बारे में सुना इंसान में फेल हो गया, आपके दिल में खुशी हुई, अच्छा हुआ होगा फेल। या किसी के बारे में पता चला कि क्या चोरी हो गई, आपके दिल में ये खुशी हुई, अच्छा हुआ चोरी हो गई, बहुत बड़ा मालदार बना फिरता था तो अच्छा हुआ था थोड़ी सी चोरी हो गई। या किसी के दिल में कोई और नुकसान पहुंची उसके दिल में खुशी अगर आई है तो यह हसद का मादा। अगर इस शख्स से कोई रंज पहुंचा हो तो हिफ्ज का मादा है जिसका बयान आ गया है इंशाल्लाह, मगर मादे पर गिरफ्त नहीं, यानी सिर्फ इतना ख्याल आ जाने से। अल्लाह ताला की रहमत देखो, ख्याल तो बुरा है लेकिन बुरा ख्याल सिर्फ गैर इख्तियारी तौर पर आया है, इस वास्ते इस पर अल्लाह ताला गिरफ्त नहीं फरमाते, गुनाह नहीं करते। लेकिन अगर इसके मुकाबला पर अमल किया जाए यानी उसकी बुराई की जाए तो या उस खुशी का जबान से इजहार किया जाए तो ये इसके ऊपर बाखजा है, गुनाह है और अमल इख्तियारी है, इससे बचना इख्तियारी। लेकिन इस मादे को मुजमा ही करना जरूरी है ताकि बढ़ ना जाए, और उसकी तकदीर यही है कि शर्मिंदा हो और हक ताला से तौबा करे, खा माल से या बदन से खा खा से, इससे वो मादा इंशाल्लाह कल आदम हो जाएगा। और फिर फरमाया कि हसद का एक इलाज ये है कि जिससे हसद हो उसके लिए तरक्की खैर की खूब दुआ किया करो और उसके साथ एहसान भी करते रहो, खा माल से या बदन से या दुआ से, इंशाल्लाह चंद दिनों में हसद दूर हो जाएगा। देखो भाई जितनी ये बीमारियां हैं बातिन की, ये अल्लाह बताए हमारे लिए बड़ी मोहलिक और तबाहकुन किस्म की चीजें हैं, लेकिन इनका इजाला और इनका इलाज उस वक्त तक मुमकिन नहीं होता जब तक के आदमी के दिल में इस बीमारी का एहसास ना हो। अगर एक आदमी बीमार तो है मगर बीमारी का एहसास ही नहीं तो सारी उम्र कभी तौफीक नहीं होगी इलाज में। तो पहला काम यह है कि इस बीमारी का कि फिक्र हो कि मैं बीमार हूं और फिर उसके इलाज के लिए आदमी कदम बढ़ाए। हजरत वाला ने तमाम बड़ी बड़ी बीमारियों के इलाज के आसान तरीके हमारे लिए बयान करना दिए। ये बीमारियों बस औकात ऐसी थी कि लोगों को इलाज कराने के लिए सूफियाए किराम के पास, औलियाए किराम के पास जा जाकर रहते थे मुद्दतों और मुजाहदे करते थे, रियाजतें करते थे, तब जाकर इन बीमारियों का खात्मा होता था। हजरत वाला ने अल्लाह ने इनको मुजद्दिद बनाया था तसव्वुर और तरीक का, तो हजरत वाला ने इन तमाम बीमारियों के इलाज के आसान आसान नुस्खे हमारे लिए तब्दील फरमा दिए। अब ये जो मैंने दो तीन बातें बताई जो हजरत ने बयान फरमाई तो ये अगर देखो तो कोई बड़ा बहुत लंबा चौड़ा मुजाहदा नहीं है, आसान काम है, बशर्ते के बीमारी के बीमारी होने का एहसास हो दिल में और उसकी नुकसान का एहसास हो तो ये कुछ भी मुश्किल नहीं। आदमी जिसका एहतमाम करे, करता रहे करता रहे करता रहे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से इस बदतरीन बीमारी का खात्मा हो जाएगा। और मैं आपसे ऐसा गर्व करता हूँ कि अगर आज हम लोग सब मिलकर इस बात का तहिया कर लें कि इस बीमारी के इन इलाजों पर अमल करेंगे तो हमारे माशरे के बेशुमार झगड़े फसाद कितने खुद ब खुद खत्म हो जाए। आज के बेशुमार झगड़े जितने फैले हुए हैं वो सारे बहुत सारे उनमें वो हसद की बुनियाद पर। अगर आज हमारे अंदर ये जज्बा पैदा हो जाए, इस बीमारी का एहसास आ जाए और उसका इलाज कर ले हम और हसद का खतरा खत्म हो जाए, बेशुमार झगड़े जितने आपस के तनाजात मुकदमाबाजियां ये खुद ब खुद ढेर हो जाए, खत्म हो जाए माशरे से। अल्लाह तबारक व तआला अपने फज़्ल करम से अब्दुल रहमत से हम सबको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। भाई अल्लाह ताला की बड़ी अजीम नेमत है कि इस वक्त हमारे पास हजरत जनाब नवाब कैसर साहब मुद्दतुल्लोहुल आली तशरीफ फरमा है। इस वक्त पाकिस्तान में सिर्फ शायद 2000 हैं जो ऐसे बाकी हैं जिन्होंने बरह रात हकीम उलमत हजमाना अशरफ अली साहब खानवी रहमतुल्लाह अलैह की ज्यारत भी नहीं की बल्कि बैत भी की हजरत वाला ने, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनमें हजरत हमारे हजरत सरकारिश हैं और बड़ी नेमत है। इनका नफ्स वजूद भी हमारे लिए बड़ी नेमत है, यहाँ तशरीफ फरमा है। तो मेरी दरख्वास्त है अगर हजरत की तबीयत बार ना हो तो थोड़ा सा वक्त है, अगर कुछ
नसीहत फरमा दें कि हम सब के लिए बाइक ताकत होगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।